ये क्या पेड़ को ही गायब कर दिया? दोस्तों, अभी जो शख्स को आप देख रहे हैं जो इस पेड़ एज पर पेंटिंग कर रहा है, इसे बहुत बड़ा चैलेंज मिला है कि इसे अपनी पेंटिंग से इस पेड़ को गायब करना है। और उसने यह शर्त मान भी लिया है, अगर यह इस पेड़ को अपने पेंटिंग से गायब कर देता है तो इसे 20,000 का इनाम मिलेगा। मुझे तो पेंटिंग देखकर लग रहा है कि यह लड़का शर्त जीत जाएगा। आपको क्या लगता है? पर आगे बढ़ने से पहले अगर मानते हैं कि हमारे लिए सबसे ज्यादा मेहनत हमारे पापा करते हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में उनके लिए लिख दीजिए आई लव यू पापा। अब इसकी पेंटिंग बनकर तैयार हो गई है और बहुत शानदार दिख रहा है। पेड़ एक तो बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है और इसी के साथ यह लड़का 20,000 जीत जाता है। इसकी मेहनत के लिए सब्सक्राइब तो बनता है।